लेद मशीन घूमती है और मिलिंग काटती है। क्या फर्क है इन दोनों में? आज 1 मिनट में जानो। लेद मशीन, यहाँ वर्कपीस घूमता है और टूल स्टेडी रहता है। इसका उपयोग टर्निंग, फेसिंग, थ्रेडिंग जैसे काम में होता है। मिलिंग मशीन, इसमें टूल घूमता है और वर्कपीस को फीड दिया जाता है। इसका उपयोग स्लॉटिंग, कटिंग, गियर मेकिंग में होता है। लेद से गोल चीजें बनती है, मिलिंग से शेप कट होती है। लेद में वर्कपीस घूमता है और टूल फिक्स रहता है, जबकि मिलिंग में टूल घूमता है और वर्कपीस मूव करता है। ऐसे और 1 नंबर के शॉर्ट्स के लिए फॉलो करो इंजीनियर पाठशाला।